करे आए। हो जे कोई महफिल विच होई खता सब दोस्तों दुर्गा ब्रह्मा की मेरी तरफ अस्सलाम वालेकुम वाद अस्सलाम। मेरे से कोई गल नहीं बचनी उस्तादे मोहतरम तुसा सबाना की सब कुछ दस्या क्योंकि मैं अर्ज करना मेरे एक धर्मी महफल है ये सारे सबान सारे मेहमान आए असं कोशिश कर सा कल मकतूल जितने भी इन्हें सबाना की इज्जत दे सकी है क्योंकि सारे इलाके नहीं ये याद है असं की फखर आ। मैं बेबा बजमा च गल करना कि मेरा उस मीटिंग अल तलक आ जितों इस महफिल शिरखानी का आगाज होया क्योंकि साढ़े मोहतरम साढ़े भाई राजा जमील साहब उन्होंने हुक्म एमरजेंसी च उन्होंने कॉल की थी। मैं उस्ताद मोहतरम सरकार ने राबता किया तो असं तुसानी खिदमत हाजिर हो कोशिश कर सा कि जितनी मुहब्बत ना तुसा सबाना महफिल सुनी तुसा की खुश करिए। साढ़े भाई राजा इबरत साहब राजा मदर साहब और मेरे मोहतरम साढ़े भाई पप्पू साहब भी बैठे दिगर होर भी जितने सबाने मास्टर गुरु साहब गाजी शेर तुसा दोस्तों की नज़र साढ़े इलाके ने शायर राजा अफजल आमिर एडवोकेट अल्लाह तबारक ताला ने जात ना की जवारे रहमत की जगह नायत फरमाए सरकार आवाज देने वाजवा अपनी बनाए उठ
تاثیر تاثیر ہوے اے سال دو لون خوب گرم آئیو کان لال جا میں عرض کیتی گئی کہ لوگ سننے والے وی سونی جی گل سناساں میں امید رکھساں کہ انشاءاللہ چونکہ ایریا بھی سننے والا سادے جا لفظاں وچ ایک آواز دیتی میرے مالکا جے میں بولا جے میں بولا تم کی لگن فتوے رہ ماں چپے تے آپے پیا بولا اے ساڑی چپ جے اسنو پاوڑیے تسو چپنے پردے کیا کھولا اے میرے مال کا آنکھا میں تے آنکھڑائیں تو کہہ دے آنکھا تو تے میں نی دلیل آپے میں تو تے پائی چبیلیاں وچ بیٹھے چپ پاسے آپے رولائے میرے مال کا جنت باغ بہار چو یار کٹی اس ویرانی سنسانی وچ سٹی آئی بابا آدم جنت ہی سانا تے شکوہ کرنا اے خدا جنت باغ بہار چو یار کٹی اس ویرانی سنسانی وچ سٹی آئی اجے مکے نہ پینڈے دراز مارے پال جول سوڑیاں جتھا تک جول لائیں اے اکھی تک دیاں روشن جہان ہے پر اپنے آپے کی تکی نہ سکنیاں نی تے اوے پکھ دے دوستو لوڑ دساں ساکی میں نظارہ جو کول لائیں کدھا کدھا آرے موتو کی بلان کا موتو مرد تو پہلے لوگ مار گئے رومی رحمت اللہ علیہ اس طرح فلسفہ بیان کرنے پہ کہ مرد تو پہلے کس طرح مر گئے سنے جی اتکونا سامی سننے ہیں تو سامی سننے ہو اے جی اللہ نے بندے ہونے انہا تا اپنے آپ کی فنا فی اللہ کیتا ہونا مرد تو پہلے مری چکنے ہونے لیکن زندہ بھی ہونے تو مرنے تو پہلے مرنے کس طرح بھی اور رومی رحمت اللہ علیہ فرمانے ماری گال دے رہا ہے کون نہ سوڑے ہیں اتنا ایک دو گلہ میں تسوئی سناسا سرکار فرمانے کہ تاجر کوئی گیا کسا جائی کوئی ملکہ تجارت کرنے واسطہ ہے تر توتا رکھے آسا انہوں ساری سمجھانے واسطہ رومی رحمت اللہ علیہ دسنے پہ کہ توتے کو پوچھا سبھائی تو کوئی چیز چاہی نہیں میں جلیا بات اس نے کہا کوئی ڈار ملے آئی کوئی توتا ملے آئی مائنڈا لینا سلام دے ہی تاکہ ہاں تو سانا ایک سنگی کہا دا دعا کرو اس نے رہائی ہوئی کے چاہے بس جڑا انہوں نے جواب دیتا ہے مرید میں دسی سٹیا آپ نے کم مانچ لگا جسے اللہ واپسی نہ روک کیتا نا تو یاد آگ اس توتے نے ڈار تکیاس ایک توتے ہی آنا یلا تو سانا توتا ایک کہہ دی ہویا تو سانا کہا دعا مر گیا تاجر آخر ہے کوئی پتہ نہیں اس طرح رشتہ دار ہویا یا بڑا دکھ ہویا بڑا افسوس کی تاس آ رہا ایسا افسوس واپس آیا تھا تو تے پوچھا وہ مارے وہ کوئی پیغام دیتا ہی اس اکھا بس ایک خبر سنائی تو مری گیا یہ پنجرے چی مری گیا بڑا پریشان متھے برات رکھی تھا اس اکھا اس کی ادھر پیغام دیتا مار گیا اس کی ادھر پیغام دیتا پنجرے مار گیا چاہے اس پنجرے چکڑی تھے سٹی آس کوٹھے پر جس طرح ساری ریت ہونی کوئی چیز چاہیت سٹی سٹی نیا اس حال ہے پر چھڑے سے ستا ہویا اس حال کہو تو مویا سے اس حال نا نا مویا میں بھی نا تو مویا ہو بھی نہیں اس میں کیا کیا اگر زندگی چڑھنی ہے بقات مر کے زندہ ہو سے ورنہ رہائی نہیں ملنی مر کے زندہ ہو سے تو رہائی ملنی میرے دوستو جے موے
अंदरों ही समझ गए नी जिन्ना समझिया नी यासर मोए भी नहीं तक्या ओ जिन्ना मन या नहीं मेरी मन ले तू सरकार ने शेरा सरकार आवाज देने फाता लब तानी ताजे तानी नो पान तालब बस अगर तू मेरी तलब करेगा तो मुझे पाएगा फाता लब तानी ताजे तानी नो पान तालब आउंदी उना दी जन्नत जाती रमरे मन लिया सोई मोए अंदरों जेड़े मोए नी यासर उना मनेया नी ते जिन्ना मनेया नी मेरी मन ले तू उना जीण भी कदी ना सौलनाई साई सदीक मरूम लिखे चूंकि इस खिते नाल उना तलक आज मैं चासा उना ने कोई ना कोई लाल लाल गल करा आ फरमाने मेरे सजना ओए पढ़ना कुरान दा अमल लई असा रोज पढ़ने हैं पर कुरान सही हदायत की नहीं देना इस वास्ते उसकी समझ नहीं ना खाली सवाब समझित पढ़ने हैं पे ओ पढ़ना कुरान दा अमल लई अमल करना मंजिल मकसूद विचे सजूद विचे ओ जरा फर्क लिए को उस बात अंदर ए साए रात भी विसल मजूद विचे ए मर के सिद्धे सदीक कर तू लंदरे ओ सब कुछ खा पिया तेरे वजूद विचे ओ लोगी दिल अंदर जाती मार तख लाया ओ वस्ताई दिला दा खास दिल जानी अंदरे फिर दे कर दे यारा दी यार
सरदार मिर्जा शेजमान साहब फरमाने पे मेरे बेलियो ओए दिलनी बस्ती दरा शीशा इस दिलनी बस्ती दरा शीशा चौदह तबका का खिची तस्वीर अंदरे जिसने विच थोड़ा जा भी ईमान ना जरा अंदर वे ना अल्लाह ताला एक आला अंदर लाया वा जना डाडा वे कुसा की पटकार कड़ा दिहाड़ी वो गरीब ना बाल जनाब सिर सट्टी दिखलता रहे राजा साहब चौधरी साहब करना रहे ते जिस वेले वो डाडा जना राती सैसी ना चादर करी गया ते चादर चू ये जना अंदर ऊंद मारसी यारा कीती तेने जायज ये उसने कीती तू ज्यादती है ये अंदरू ऊंद मारसी हूँ मौलवी लोग आ रहे तकदीर लिखी हुई है पर बंदे के अंदर सब कुछ पता नहीं जाना कि माया कुल का हाथ मैं क्या करना पे आया सिर्फ कदा कदा लाजमी करी जाना दसना नहीं मारी गलती है गलती की किन मनना नहीं लेकिन दिलेर लोग गलती अपनी मनी कसने हूँ मिर्जा साहब आने पे अरे मेरे बेलिया ओ दस्ते लो पर आलम तकदीर मेरी दस्ते लो पर आलम तकदीर मेरी जिसका मिलिया खुद मैनू जमीर अंदरे कहावाद ने मस्जिद गार उसका आपनी आपनी क्या सराइया या मरहूम राजा अफजल आमिर सरकार ने कहावाद ने मस्जिद गार उसका मैं कश बोला के वो मैं खाने में है कहा साकी ने कहते हो गलत दोनों वो तो मिलता ही पीने पलाने में है मेरे अलिया बैठा पास परोत लगा कहने वो तो गुरु के मकतब दीवाने में है आमिर हंस कर कहा ये पादरी ने आमिर हंस कर कहा ये पादरी ने वो मैंने देखा कल उसको उठाने में है रग तू नेड़े भी रह के
ਕਲੰਦਰ ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਵਜ਼ੀਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੋ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਮਿਲਦਾ ਸੁਖੋ ਸ਼ਰਾਰ ਦਾ ਨਾਲ ਜੇਕਰ ਇਹ ਜ਼ਾਲਮ ਚੈਲ ਸ਼ਰੀਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੋ ਜਾਂਦਾ ਸਾਰਮ ਦੇ ਬਾਰੀ ਤਾਲਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਨਾਤੇ ਰਸੂਲ ਮਕਬੂਲ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਚੰਦ ਮੁਖਤਸਰ ਜੇ ਬੋਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਤਾਰੀਖ ਤੇ ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਇਤਨੀ ਕੰਮ ਹੈ ਮਹਿਫਲ ਹੈ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਕ ਕੇ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾ ਸਮਾਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਲੇਕਿਨ ਬਾਸੇ ਰਹਿਮਤ ਹੈ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾਂ ਜਿਸ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾਂ ਨਾ ਕਿੱਦਾਂ ਵੇਚਾ ਜਾਇਤ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਦਕਾ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਨਈ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਕਦਮ ਰੱਖਣੇ ਪਏ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗਲੀਆਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਆਸਾਨ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ ਹੁਣ ਸ਼ਾਨੇ ਫਖਰੇ ਰਸੂਲ ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਤੇ ਨਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਆ ਉਸ ਨਬੀ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਖੈਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਆ ਜਿਸ ਦੀ ਉਮਤ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਨਬੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਅੱਲਾ ਚਾਹਵੇ ਯਾਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਮਖਲੂਕ ਚ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਵਾ ਯਾਰ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਸਾ ਉਹ ਮਾਲਕ ਆ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਕਰਮ ਇਹ ਕੀਤਾ ਆਸਾ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਪਰ ਕਿ ਜਿਸ ਦੀ ਉਮਤ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਨਬੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਅਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਉਸ ਨੀ ਉਮਤ ਚ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਔਰ ਕਲਮਾ ਗੋ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਘਰ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਦੋ ਆਲਮ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਮੁਤਾਰਾ ਮੀਮ ਹੇ ਮੀਮ ਦਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲੈ ਵਸੱਲਮ ਮੁਹੰਮਦ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰਾ ਮੀਮ ਆ ਉਹ ਲਬਾਂ ਪਰੋ ਦੋ ਵਾਰੀ ਟਕਰਾਓ ਖਾਣਾ ਦੋ ਵਾਰੀ ਲਬ ਜੁੜਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਮੀਮ ਮੰਨਾ ਹੁਣ ਮੀਮ ਇਹ ਮੀਮ ਦਾਲ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਵਿੱਚ ਲਿਖਾਂ ਸ਼ਾਇਰ ਬਈ ਇਹ ਕਹਿ ਰੰਗਾ ਰੰਗਿਆ ਮੇਰੇ ਸਜਣੋ ਜਿਸ ਦੇ ਇਸਮੇ ਮੁਬਾਰਕ ਵਿੱਚ ਮੀਮ ਪਹਿਲੇ ਜਿਸ ਦੇ ਇਸਮੇ ਮੁਬਾਰਕ ਵਿੱਚ ਮੀਮ ਪਹਿਲੇ ਉਸਦੀ ਹੈ ਅਸੀਨ ਤੂੰ ਜਾ ਸਦਕੇ ਉਹ ਜਿਸਦਾ ਮੀਮ ਤੂੰ ਜਾ ਮਦਨੀ ਮਾਈ ਬਣਿਆ ਉਹ ਉਸ ਅਸੀਨ ਤਰੀ ਤੂੰ ਜਾ ਸਦਕੇ ਲਾ ਜਾ
एक शेर सादे लफ्जा साढ़े मोहतरम साढ़े भाई राजा मदर कैनी साहब साड़ी महफिल तशरीफ फरमाए उनकी वेलकम माने हैं जी और मेरे भाई राजा उवैस साहब राजा मदर साहब राजा इब्रत साहब आज ने इस महफिल ने बानी साढ़े मोहतरम साढ़े भाई राजा जमील साहब जिन्होंने कोशिश काफशन आज ने महफिल मुनाकिद हुई और मास्टर अब्दुल कुदूस साहब शेर नाथ ने जिमानी सरकार आवाज देने उस दिशाने करामी तू जावा सदके मेरे अलिया उस दिशाने करामी तू जावा सदके जिस दी गोद विच साहिबे कुरान आया रब कसम होए खांदा ऐसा चो पुछो के रब दा जनान आया ओ दुनिया पीछे अबलीस दे लगी होई सी एक फुरो शिर्स नू जाग थी मटान आया जिसलै सरकार ने जोर पजीराई हुई कुफर शिरक ने दौर दौरा सी ऐ कमली वालिया मुजम्मल भी तू ते मुदसर भी तू कमली वालिया मुजम्मल भी तू ते मुदसर भी तू तेरी सीरत दा हर एक उनवान सजिया I'm
जा बतौरे हाजरी एक एक दो दो गल्ला सिर्फ मदीने देश दिया तैयबारा देश जिसकी आखने हो नबी फरमाने जिस मेरे रोजे अनवार ने ज्यारत की उस तू जहनम निया गराम है दूजी मतबा सरकार फरमाने के जे मेरे रोजे ते आया हाजरी दैन और मेरे रोजे नु प्यार भरी निगाह ला जिस तक क्या कल क्यामत आले दिन मेरी शफात उसका लाजम है एक अर्ज की किसा है वो अर्ज केड़ी मेरे बेलियो मैं कुर्बान मदीने दी शान उतो मैं कुर्बान मदीने दी शान उतो जेड़ा उच्चा सारे करवा कोलो ये जिसनी गोद विच बैठ के आसियानू मिलता वद के प्यार मवा कोलो मेरे बेलिया ओ रस्ता जन्नतो दोस्ता पुछना ही जे पुछी पाक मदीने दिया रावा कोलो मेरे सजना चाली रोजे दी पकड़ के राज रोवी लेवी कम तू हो क्या हवा कोलो ए माफी मंगिया सरकार दे दर जाके तैनु मिलसी छुटकारा गुनावा कोलू तो क्या उसी कह के कोई वसा ने सा आए दा मान इदा की करना तवाज दिती ओए हाफिज ए मेरा हाथ नहीं ओ लगा बैठे बैठे सारे भाई इबरत राजा जमीन साहब और दीगर अबाब तशरीफ रख रहे हो मैं पीर साहब ने दो बोल सुनाना चाहता तुसा की पीर नसीरुद्दीन नसीर रहमतुल्लाह सरकार आज तो उमरा करी तो मुड़े ना असा लोगों ने अकीदा आया जो बंदा उमरा ताज करी मुन्ना असा उसने मत्था भी चुमने पैरों की भी प्यार देने हथा की भी देने के जिन्ना अखा ने दिल बार डेठा वो अखा तक नहीं आ ये हाथ काबे विच मस होए सन काबे नहीं कदों ना लगे सन इस वास्ते असा प्यार देई का समझे काबे की प्यार चाहिए थी पीर साहब वापस आए मुरीदैन इस्तकबाल वास्ते गए तो सरकार रोने रोने बाहर निकले तो जिस एयरपोर्ट तो बाहर निकले ना तो किसी मुरीद ने सवाल किया सरकार हूं तो अजा घर भी नहीं पहुंचे
मदीने मक्के तू ज़ियारत करी तो मुड़े हो तुसानी अश्कबारी ना है आलम आके जारो कतार रोने हो पे आखिर इस रोड निकल को भजा दसो पीसा फरमाने तू स्वाद बड़ा चंगा किता लेकिन जवाब बड़ा एक सुने के सरकार ने उठा एयरपोर्ट पर शेर फिलबदी शेर लिखा होता है हूं पीर साहब आने मुरीदा सुन मैं रोना किया है अरे पूछो ना पूछो ना कैसी रहमत का खजीना छोड़ आया हूँ मुझे रोने तो मैं जन्नत का जीना छोड़ आया हूँ मुबारक तेरे हो तुम मुझे हजो ज़ियारत की अरे मेरे गम भी तो देखो मैं मदीना छोड़ आया लिख रहा आना जीती जुल्फ वाले दिल गायर किता खसूसी मेरे भाई राजा मदर साहब राजा इबरत साहब उन्हां दी नजर भूल राजा जमील साहब और मदर क्यानी साहब मेरे भाई राजा उवैस साहब चौधरी खलील साहब इन्हां सबनां दी खसूसी चार दो बोल कमली वाले दे बड़े प्यारे बोले सरकार ने आठ में लिया कमली वाले दे दरबार
सरकार की गल करिए बन जाए गल साड़ी सरकार की गल करिए रात नाराज वाली रब अरश सजाया सी फोन बुला के दे सुने रब फरमाया सी फरमाया सी ओ नेड़े आ सुनिया नेड़े आ सुनिया अज प्यार की गल करिए बन जा गल साड़ी सरकार की गल करिए ओदी कमली मैं ताली तू गावा सके सना वाले दी शान तू गावा सके जिन्हें आके शनास साहिबान बैठे साहेब भाई राजा जमीन साहब बिलखसूस मास्टर साहब वो अरसे तो बाद सारा मेल जोल होया जवानी का दौर सी अजय सारी मुछ भी नहीं सी पर सारी मुलाकात हुई तो आज यकीन 25-26 साल तो बाद सारी मुलाकात हुई हो पीर साहब ने एक नात ने बोले दो उर्दू नसर चे मैं सुनाना चाहा तुसा सारिया की भाई इबरत और उन्होंने साथी बैठे अवैस साहब और उन्होंने साथी बैठे पीर साहब फरमाए हर दिल में किसी और को बसाया न जाएगा जिक्रे रसूल दिल से भुलाया न जाएगा और पीसा फरमाने आने केरी गाल बिस्मिल्लाह जान पाई दा दिल में किसी को और बसाया न जाएगा जिक्रे रसूल दिल से भुलाया न जाएगा हाल सुनाया न जाएगा वो खुद ही जान लेंगे जताया न जाएगा हमसे तो अपना हाल सुनाया न जाएगा दिल में किसी को बसाया न जाएगा जिक्रे रसूल दिल से भुलाया न जाएगा बेशक हजूर शाफिए माशर है मुनकरो शक हजूर शाफिए माशर है मुझ करो क्या उनके सामने मुकबला जाएगा बेशक हजूर शाफिए माशर है मुझ करो क्या उनके सामने तुम्हें लाया न जाएगा दिल में किसी को और बसाया न जाएगा जिक्रे रसूल दिल से बुलाया न जाएगा पाने जिस तरह हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु की गरम रेत ता लटाया गया काफरों ने हथा पैरां च मेखा मारिया चर्बी पिघलनी शुरू होई छाती पर गरम पत्थर टेके थल्ला गरम रेत सी तो
ਉਹਨਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਐ ਬਿਲਾਲ ਹੁਣ ਵੀ ਨਾਮੇ ਮੁਹੰਮਦ ਲੈਸੇ ਤਾਂ ਬਕੌਲ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਸਰਕਾਰ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਕਹਤੇ ਥੇ ਯੇ ਬਿਲਾਲ ਤਸ਼ੱਦਦ ਤੇ ਕੁਫਰ ਕੇ ਕਹਤੇ ਥੇ ਯੇ ਬਿਲਾਲ ਤਸ਼ੱਦਦ ਤੇ ਕੁਫਰ ਕੇ ਕਹਤੇ ਥੇ ਯੇ ਬਿਲਾਲ ਤਸ਼ੱਦਦ ਤੇ ਕੁਫਰ ਕੇ ਇਸ਼ਕੇ ਨਬੀ ਤੋਂ ਦਿਲ ਸੇ ਮਿਟਾਇਆ ਲਜਾਏਗਾ ਇਸ਼ਕੇ ਨਬੀ ਤੋਂ ਦਿਲ ਸੇ ਮਿਟਾਇਆ ਲਜਾਏਗਾ ਦਿਲ ਮੇ ਕਿਸੀ ਕੋਲ ਬਸਾਇਆ ਲਜਾਏਗਾ ਜਿਕਰੇ ਰਸੂਲ ਦਿਲ ਸੇ ਬੁਲਾਇਆ ਲਜਾਏਗਾ हशर में नसीब मान लेगा उनकी बात खुदा हशर में नसीब दिल मुस्तफा खुदा को बुलाया न जाएगा दिल मुस्तफा खुदा को बुलाया न जाएगा दिल में किसी को दिल में किसी को दिल में किसी को दिल में दिल में किसी को और बसाया न जाएगा मैं फिर खसूस बंद जा पढ़ना आया ए इन्होंने मोहब्बत की मद्देनजर रख के पढ़ना आया दो चार बोर्ड सैफल मुलुक ने अरे आज तेरा जी ओए हो जा सजना आज तेरा जी ओए हो जा सजना आज आयन यार पुराने ओ किस्मत मेल करा दी सब मेरे रोंदे नैन न माने ते तेरी खातिर में जिंदड़ी काली ओ ता मन बैठाई वीराने ए इंसाफ हो सजना तेरा तू जाने या ना जाने सरकार फरमाने कड़ी गल ओ सजना बाज आराम ना आवे ओ सजना बाज आराम ना आवे अज चल गई है तुके कुकड़ बांध दिती नहीं आया कुकड़ बांध दिती नहीं आया अज सजा दा मुड़के क्योंकि मैं आरफी खड़ी सरकार नो बोल पेश करना सी तो इंतजामिया वाले साहबाना ने हुक्म आ कि थोड़ी जी देर असि शेर सुनाओ वाकया मुआद है उस तो बाद आरफी खड़ी सरकार ने चंद कलामात असा की सुनाया वे मरम मकफूर राजा तारिक महमूद साहब उन्होंने याद ते साढ़े मोहतरम में राजा मास्टर साजिद साहब सरदार नदीम सादक साहब राजा जमील जबैरी साहब और राजा हमजा इखलाक साहब इन्हों साहबानों ने यह चाहत है मरहूम की याद इच्छे चुके जाने वाले की याद और सतानी जो कोई अजय महफिल सजिया हो संग ना साथी नाल ना हो मैं एक बड़ा ही पुराना शेर तो बड़ा प्यारा शेर तुसां सबां दी नज़र करना तो साढ़े मोहतरम मास्टर कदूस साहब उन्हां दी नज़र आए शेर सरकार आवाज़ देने
कदी ऐसा भी होवे तू आ जावे है जाना लिया मरुआ मकसूर अनवर कुरैशी सरकार ना शेरा ए कदी ऐसा भी होवे तू आ जावे ओ अल्लाह कसम इस दिल नू करार आवे ए दिल वीराने विच मुड़ के बाहर आवे ये सांस आँखों यार ख्यालों नू मैं गोशा ए दिल विच कोई खबरदार आवे राजा तारक साहब मरहूम उन्होंने याद असा शेर पढ़ना चाहते हैं फरमाइश करने वाले जनाब राजा जमी साहब राजा मास्टर कदूस साहब और मास्टर साजद साहब जनाब हमजा साहब राजपूत बरादरी सारी बैठी हुई हमजा इखलाक साहब राजा जमील जबैरी साहब कुरैशी साहब नहीं मैं शेर पर साहब भाई आज खुशी ना मौका आया जान लिया फिर भी तुहारियां यादा सारे सीने विच वापस आईया असा तुकी ना भुले खुशी वै या गमी वै हर वेले तुहारी याद ताजा ही रहनी ते कुरैशी साहब आने ए मेरे सैन विच यादा पुरसोल रासम महफिल नसुगवारी रंग हटाने वास्ती चूंकि वाकया मुआत ने शेर असा आखिर तपड़ सा चूंकि शुरू जगर असा वाकया मुआत शुरू कर दिता तो वह महफिल रब टूटी जाना तो साढ़े भाई मदर कियानी साहब की चाहत है अस आखिर त इंशाला दो चार चार पाँच पाँच शेर तुसा की वाकया मुआत ने जरूर सुना सहबाना की तो उस तो बाद फिर वाकया कर बुलाओ सी तो मदर कियानी सरकार ना हुक्म उन्हां दी इज्जत उस्ताद अल उस्ताद साईं अहमद अली रानी सरकार ना शेर सरकार आवाज देने किसे ने कहण ते उजाड़िया ना फूल मेरा ओ मेरे फूल
चौधरी खलील साहब कि काशीराम अपने महल की छत पर खलना सिरे ने बाल खोला तो आवा बिच लहराने साई साहब उन्होंने तखी रोना शुरू कर देने फिर काशीराम उन्होंने मैं दिले हाथ दसना तो फिर तखी तो रोने तो काशीराम साई साहब को आना तो मेरे आशिक हो मैं तुम की दुआ दान दसियाँ लेकिन तुसा आखिर फिर रोना शुरू कर दिता क्यों साई साहब काशीराम नाल मुखातब होने तेरे रुख उत्तू ओ तेरे रुख उत्तू जिसने जुल्फ पट्टी तेरे रुख उत्तू जिसने जुल्फ पट्टी ओ तैबा दे सबासी मैं नहीं सी बरखुरदार साईं साहब ने शेर सुनाया साईं साहब को लो एक गल पूछी गई साईं काशीराम विच क्या कोई ऐसी अदा तकी है जिस तो आदिल गर्विदा किता और साईं अपने महबूब की तारीफ विच कलमात अदा करना पे आप मैं क्या दसा केड़ी अदा ने मैनू लुटिया और केड़ी अदा मैनू मारिया लफ्ज गौर ना सुनया है सही सा फरमाने मेरे सजनो ओ हाल तन को तबीयत की दसा हाल तन को तबीयत की दसा ओ शेखी हद तू वद गुफ्तार विचे जा
विशेष उस्ताद उस्ताद साईं अहमद अली रानी सरकार ना तुसा सपना दी नजर में करना सादा जा शेरा सरकार आवाज देने रुखे ओ रुखे रंगीन तू चुक पर्दा साईं साहब काशीराम नाल मुखातब होने आवाज आवनी केड़ी ए लाओ जी रुखे रंगीन तू चुप हो पर्दा ए ओ वे मस्त वे दीवाना दीदार पाके चुक पर्दा ओए मस्त दीवाना दीदार पाके ए जिसलै थोड़ी जी मां कह रहा कोई मोहब्बत रखने साईं नाल सारे रखने सारे ये लेकिन आजकल साईं में शेर चंद लोग सुनने वाले रहेंगे बाकी नौजवानों के बेचारे की पता नहीं साईं कौन सा थोड़ी जी हिस्ट्री सुनी है 1901 च साईं पिंडी आए जिसल आरफे खड़ी शरीफ की विशाल कितने 7 साल गुजरे से साईं साहब ने वालद ना नाम नूर मोहम्मद खान सी जरा कानीना ना कारोबार करना सी काबल और पेशावर च साईं की पेशावरी भी क्या जाना और ईरानी भी क्या जाना पेशावरी इस वास्ते क्या जाना कि साईं की पैदाइश इस एरिए च हुई ईरानी इस वास्ते आखरे के उसकी मादरी जबान ईरानी सी उसने वालद ईरान ने रहने वाले से बात है बहरहाल ये लंबी चौड़ी गल है काशीराम नाल मेल मिलाप हो गया तो काशीराम गार्डन कॉलेज च पढ़ना सी हुण एक बड़ी बेहतरीन गल है कि किसे सवाल किया साईं एक गैर मजहबा तो तू इसने प्राशक है उस आख्या आशका ना मजहब भी कोई नहीं होना हुण बात यह है कि आशका ना जे आखने ना मजहब नहीं होना उसना एक कोली आया जे बहुत ज्यादा पढ़ी लिखी गए ना उन्हें आख्या जी तक जालियत वाली गल करनी लेकिन मैं चूंकि एक एरिया ऐसा इसने विच गल में सुनाना मुनासिब समझना है वैसे तो अजकल को नहीं सुनना है गल छाट छाट कट मारने गल गजल गीत दो शेर तो अल्लाह बेली हुण दसने का मकसद यह आ कि 302 ना दफा उसने पर लगना जरा बंदा मारना चोरी ना दफा उसने पर लगना जरा चोरी करना फराड ना दफा 420 उसने पर लगना जरा करना तो जरा करा ही ना उसने दफा क्या लगने आशिक शरा ना कानून तू बाला तार इस वास्ते होना कि आशिक वो अमल कर रहे नहीं जिसने शरा तू कैद हुई गच्छा है वो तो हर वेला मस्त रहना उसने याद है उसकी क्या कैद वो बंद न लगा है लेकिन बात यह है कि बंदा एक चंगा लगना उसनी अदा जिस जिस विच भी पाई गच्छा वो है चंगा लगना संगी है कि चंगा लगना तुसाई जरा बंदा उसने यार टूसी हो तुसाई चंगा लगसी जरा उसने यार खलसी हो भी चंगा लगसी जिसने आख उसने यार उसी हो भी चंगा लगसी हूं साई सी साहब की आख्या रहे एक बारी कि साई तू अपना मजहब छोड़ सारे मजहब बिच आ जा तो उसकी इजाजत है रोज प्या मुलाकात कर साई साहब फरमाया तारीख आखनी कि साई की सरकार ने ज्यारत नसीब हुई सी सरकार ने चेहरे अनवर पर तिल मुबारक सी सही तिल ना आशक सी असा ये तरह आखी सकने के काशीराम ने चेहरे ते ऐसा ही तिल सी नाउज बिल्ला मिन जालिक किथे नबी और किथे मुशरक बात है या उर सही करया कि तुसा मिकी आ रहे हो मजहब छोड़ दे तब मुलाकात करा
अच्छो तुसा कि मैं सच्ची गल दसा सही आने हाँ सही आने ओ जालमो ठीक मिजाज तो तौल जर्रा ओ सजनो ठीक मिजाज ते तौल जर्रा ओए अहमद नाम किथे काशी राम किस जा साई अहमद अली रानी सरकार ने अरसे दराज बाद काशीराम नाल मुलाकात होनी ते सरकार काशीराम नाल महातव होने आवाज आवनी केड़ी ओ ओ दस खास सुबिया सावे आवे दस खास सुबिया सावे आवे किथे रंग दा रूप उडार आया है दस्तक दी काशी राम अखा मल्ला मल्ला बहार आया तुस आखा साई मैं इंतजार कर मैं आना है हूं जिस सूरज गुरूब होने लगा मगर टाइम होया तो काशी राम बहार आया तो सही आना तको जी दुनिया का सूरज गुरूप होया तो बड़ा सूरज हूं चढ़िया एक तमसील दिती ऐ काशी राम गवास ऐसा जानवर आ गवास जरा पानी बिच रहना चुम्मी बारी कछा तो कई कई घंटे पानी चू बाहर नहीं निकलना तो लापरवाह ऐसा है कद बाहर बैठा वै गोश्त खाना वै ना उसने मुंह चू इला कहा गोश्त कड़ी खाना तो उसकी परवाह को नहीं होनी तो सही मिसाल उस लापरवाह जानवर नाल देना पिया काशी राम की केड़ी ऐ काशी राम ओ वो तसल हो गया गवास केड़े टाइम उस तू झूमी मारी बैठा है जिस माड़े पर दिला पर इश्क ना बुलबुला सवार सा जने गोता सानी हो गया गवास वांगू वो जद सीती ना दिल ते हबाब चढ़िया गोता सानी हो गया गवास वांगू जद सी इश्क दा दिल ते हबाब चढ़िया तिफले सिफा कोई घोड़े नहीं सी पर कातल बच्चा जिस तरह बैठा होना अस्पे ऐश पे तिफले सिफा कोई किता खून दी पी के शराब चढ़िया ए उसला सली मारू दा देख चेला फिर सिमा दे रुख ते नका चढ़िया तवया क्या ओ साईया अजबो तमाशा एक होर तकिया किरा ओ फिर गरूब वेले आफ्ताब
राजा। क्योंकि बड़ा प्यारा शेर उस्ताद मोहतरम तुसा सबना दी नजर कीता, मैं शेर साईं साहब ने पढ़ना चाहना सा, लेकिन इसने नाल एक शेर साढ़े इलाके ने शायर इलाके ने क्या बल्कि इस ग्रां ने शायर साईं साबर सरकार जिन्होंने कैठे के मुकाम पर मजारा उन्होंने एक शेर आ। इस तो बाद राजे प्रस साहब ने हुक्म एक मलिक सिद्दीक सरकार ने शेर सुनासा। तो गवास कई कई टाइम कई कई घंटे जिसलै पानिया गायब हो गया तो वापस नहीं आना सा। तो साईं साबर सरकार अपने महबूब नाल महातब होने ताने ओ ओ वांग खुर्शीद गरूब होए आए है मेरे महबूब इस तरह छुपी जाना है जिस तरह सूरज गरूब हो जाना वांग खुर्शीद गरूब होए आए किधरे नदर ने आवदा माई आवे शेर पढ़ने से। लेकिन असा कोशिश कर सके जितने भी सबान बैठे हर एक सबान की चाह हर बंदे की फरमाइश असं पूरी कर सकें। मैं चुके माजरत नाल मेरे भाई राणा इबरत साहब उन्हें हुक्म किया जरा तुसा माड़े कार शेर पढ़िया सा मलिक सिद्दीक सरकार ने उस शेर सुनाओ। तो फिर राजे जमीर साहब ने हुक्म आप थोड़ी देरी अपनी मर्जी ने तुसा उस्ताद शेर सुनाओ। राजा इबरत साहब राजा मदर साहब और मेरे भाई राजा फर्रम साहब राजा उवैस साहब इन्हें सबाना नीचा मरूम मलिक सिद्दीक सरकार उन्होंने लिखा या शेर तुसा दोस्तों की मैं नजर कर सा। तो उस तो बाद थोड़ी देरी मैं उस्ताद मोहतरम तुसा की शेर सुना सा। मरूम मलिक साहब बंदे की मुखातब करने
आवाज अपनी घड़ी बस जावा बड़ा सबक मौत शेर आए बंदे सोच उस वेले नो जदू तेरा कोई नामो निशान नहीं सी रंग रूप दे शकल शबात बल्के हाथ पैर ते अकल जबान नहीं सी सब नसब तेरा खानदान नहीं सी ओ जदू लेथ दा लेथ गलोथरा से तेरा जिस्म नहीं सी तेरी जान नहीं सी ओ ओ जदू है से मादरे शिकम अंदर माई बाप नू तेरा ध्यान नहीं सी ए विरसे वरासता माल दौलत माल मारिया मकान नहीं सी मतलब सब आने तू कौन ऐसी लगे पान तेरा जदू कोई भी तेरा लगे पान नहीं सी कोई राजा ना चौधरी मालिक से तू किसे बंदे तू तेरा जान नहीं सी जागी अंदर ओ जदू जागी अंदर तेरी होई आमन पता तैनू कोई दीन ईमान नहीं सी ऐसे नंगे मनंगा ते हाथ खाली तेरे पास कोई साधो समान नहीं सी ओ ओ रो रो के फिर तू रोना से जितड़ कन विच होई अदान नहीं सी आए गुजरी उम्र चंगी शायद बचपन दी आला हिस्से दुनिया शकान नहीं सी आला जदू आई मेरे बेलियो जदू आई जवानी तैगी दसा तू इंसान नू कहदा इंसान नहीं सी आए सुखने पास दै धोखे फरेब वाला तेरे जिया कोई होर जवान नहीं सी क्या किता ओ, ओ ना कोई कम चंगा ना कोई संग चंगा किता कम यो जिसका समान नहीं सी वो बेकसो यतीमा नो लुट आई तेनो मरने का बड़ा खफा नहीं आना ना कोई कम चंगा ना कोई संग चंगा कीता कम ओ जिसका गमान नहीं सी आना और क्या कीता ही आना रखे आई तंग मलेदार गमांडिया नो चढ़िया किसा के तेरा एहसान नहीं सी कदी पुलो मसीत विच गया ई कदी पढ़ी नमाज कुरान नहीं सी कदी बोल मसीत विच गया ही ने कदी पढ़ी नमाज कुरान नहीं सी आहता है सारिया गल्ला करन तो बाद मलिक साहब एक आवाज देने के लिए ओ कहंदा मालिक ओ अफसोस अज चला ओ जुले आए ख्वाहिश है तीर चला के आंखों का दिल को निशाना कर गया खुद तो अपने घर चला हमको दीवाना कर गया सादा जा शेर आज जिसनी फरमाइश की ने वो मैं तुसा ने गोश गुजार करना है शेर इस तरह आ किस तरह है बिस्मिल्लाह होए मिट के लिखने वाला लिखना जी जदू दा लुटियाई दिल में
सजना ए जेड़ी कसम चार दिन थी जिंदगी ए लो जी लुकी गई दुनिया प्यार वाली असा चाटे बपारा विच लुके Yeah.
कसूर असा खबरे गैर क्यों उसनू पसंद होइए चाबी।